वेलकम टू किचन जर्नी में सबका स्वागत है। आज बनाने जा रहे हैं टेला। ये हमारा जो अभी कोरोना चल रहा है, आप जो सब सुन रहे हैं काढ़ा बनाना चाहिए, बॉडी को इम्यूनाइजेशन के लिए काढ़ा पीते हैं, सर्दी ना लगे काढ़ा पीते हैं। तो आज ये कोई काढ़ा नहीं है, ये एक ऐसी चीज़ है जो आपकी सर्दी, खांसी, जुकाम और जो गले की खराश, इन सब में बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है। और ये आप 7-8 दिन लगातार सोने के टाइम में रात को पीजिए, तब आपको पता चलेगा ये क्या चीज़ और क्या कमाल दिखाती है। इसके लिए हमें कुछ ड्राई इंग्रेडिएंट की ज़रूरत है। हमने यहाँ पर लिए हैं 4 से 5 आलमंड और 6 से 8 पिस्ते। तो इसको हमने थोड़ा सा चॉप्ड कर लिया है, बस आधा दरदरा ही करना है, हमें पूरा महीन चॉप नहीं करना है। हमने यहाँ पे कढ़ाई ले लिया है, इसमें अभी हम लेंगे 2 टेबलस्पून घी, क्योंकि ये घी से बनता है और घी हमारे बॉडी को गर्माहट देता है और घी एक अच्छी डाइट है। आप ऑयल से बेटर है हमारे लिए घी। तो यहाँ पे हमारा घी गर्म हो चुका है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे हमारा जो बेस्ट पार्ट है इसका, ये है बेसन। ये बेसन से ही बनता है। हमने यहाँ पर 3 चम्मच का बेसन लिए हैं, 3 टेबलस्पून बेसन लिए हैं। 2 चम्मच घी लिया, 3 चम्मच बेसन लिया। हमें बेसन को अच्छे से भून लेना है, जैसे कि बेसन और घी अलग होने लगे। जैसे हम लड्डू बनाते हैं उस कंसिस्टेंसी में, उतनी पतली तो नहीं चाहिए, लेकिन यहाँ पर बेसन जो है वो अच्छे से भुनना चाहिए। भुन लेने के बाद उसकी जो गुण है वो उभर के आता है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारा बेसन अच्छे से भुन गया है। अब इस स्टेज पे हम इसमें मिलाएंगे चीनी। आप यहाँ पे गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने यहाँ पे लिए है चीनी, करीबन 2 टेबलस्पून चीनी हमने इसमें ऐड किया है। 2 टेबलस्पून से थोड़े से कम है, क्योंकि हम इतना मीठा नहीं खाते, तो हमने थोड़ा कम ही ऐड किया है। आप अपने अकॉर्डिंगली कम ज़्यादा कर सकते हैं। और जो हमने ड्राई फ्रूट्स को कूटा था, उसमें से जो बड़े पार्ट्स है उसको हमने इसमें ऐड कर दिया। अब हम इसमें ऐड करेंगे बॉयल दूध। दूध हमारा बॉयल हो रहा था। हम यहाँ पे करीबन 5 से 6 चम्मच करीबन दूध लिया है। अगर हम कप के हिसाब से, मेजरिंग कप के हिसाब से मापेंगे तो 2 कप दूध हमने लिया है। यहाँ पे दूध लेने के बाद इसको हमको अच्छी तरह से मिक्स करना है, अच्छे तरह से चलाना है, ताकि कोई गुठली ना आए। और ये धीरे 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 जैसे उबलता जाएगा, इसका गुठलियाँ भी एंड होता जाएगा। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है और मेरे जो भी रेसिपीज़ डल रहा है वो आपको पसंद आ रहा है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। हाँ, यहाँ पे हमने एक मेजर इंग्रेडिएंट यहाँ पे डाला, वो है हल्दी। हल्दी आपका कफ, आपका बॉडी में जो सर्दी है उसको पूरी तरह से निकाल फेंकती है। तो दोस्तों, अगर मेरे वीडियो पसंद आ रहा है, प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल की आइकन को दबाना ना भूलें और बेल की आइकन को ऑल के बटन पे सेट कर दीजिए, ताकि मेरा जितना भी नेक्स्ट रेसिपी है वो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। अब देखिए दोस्तों, हमारा टेला बन के रेडी हो चुका है। अब हम इसको सर्व कर लेते हैं 2 छोटे कप में, क्योंकि ये बच्चों के लिए ही मैं बनाया हूँ। बच्चे बड़े हम 4 ही सभी पीते हैं ये घर में। तो ये रात को पीना बहुत अच्छा है, इससे आपकी नींद भी पूरी होती है, पूरी बॉडी की थकान मिट जाती है। सर्दी खांसी के लिए तो रामबाण इलाज है ही, प्लस बॉडी का जो दिन भर का स्ट्रेस लेवल है उसको भी कम करता है और आपका इम्यूनाइजेशन सिस्टम जो है उसको बहुत बढ़ाता है। तो दोस्तों, मेरे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। हमारा टेला बन के रेडी हो गया है। थैंक यू, बाय बाय।